हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल पार्वतीज़ कुकिंग में आप सबका स्वागत है। तुरई जो होती है, जिसे हम तोरी या रिजगार्ड भी कहते हैं, उसके छिलके को हम फेंक देते हैं। आज मैं बताऊंगी उसके छिलके का इस्तेमाल आप कैसे करें। छिलके निकालने का पहला स्टेप है, उसकी जो धारी है उसे हम निकाल लें। उसका उपयोग हमें नहीं करना है। उसके बाद हम जैसे आलू के छिलके निकालते हैं उस तरह से हम निकाल लेंगे। ऐसे ही आप छिलके निकाल लें। 3 तोरी की छिलके मैंने निकाली है। छिलके निकालने से पहले तोरी को धो लें। 2 चम्मच तेल, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, 3 हरी मिर्च जो लाल रंग की हो, 2 सूखी मिर्च बीज निकली हुई, आधा चम्मच जीरा, 2 बड़े चम्मच चना दाल गोल्डन ब्राउन होने तक भून लें। उसके बाद हम उसमें करी पत्ते डालेंगे। करी पत्ते डालने के बाद हमें ज़्यादा भूनना नहीं है। इसमें इमली, थोड़ी सी हींग और नमक भी डाल लेंगे। लास्ट में हम तोरी के छिलके को डालेंगे। छिलके डालने के बाद हमें 2 से 3 मिनट तक धीमी आंच में पकाना है। 2 से 3 मिनट होने के बाद गैस ऑफ कर दें और कढ़ाई पर ही रहने दें। जब अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हम इसे पीस लेंगे। अब हम पीस लेते हैं। पानी एक साथ ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीस लें। इस तरह से पीस लें। हरी लाल मिर्च और सूखी मिर्च डालने से कलर बहुत अच्छा आता है। तड़के के लिए 1 चम्मच तेल, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, 2 लाल मिर्च और आधा चम्मच मेथी। वीडियो का अंत तक देखने के लिए शुक्रिया।